कफ सिरप पीने से पहले ये वीडियो ज़रूर देख लो, क्योंकि कफ सिरप की वजह से एमपी में 14 मासूमों की जान चली गई। वहीं राजस्थान में 4 मासूमों की जान चली गई। इस कफ सिरप का नाम है कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप। इसका सप्लाई कांचीपुरम से शुरू हुआ था, बाद में इसे पूरी तरह से बंद कर दिया गया। स्क्रीन पर दिख रही ये फोटो वही कफ सिरप है। इस कफ सिरप से किडनी फेल के केसेस सामने आ रहे हैं। मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान और केरला में इनको पूरी तरह से बैन किया है। आखिर ऐसा क्या है इसमें जो इतने मासूमों की जान जा रही है? अधिकारियों ने बताया कि 48.6% इस कफ सिरप में डाइथिनिल ग्लाइकोल नामक केमिकल है, जो वेनमस होता है। अभी रिसेंटली नागपुर में भी कई केसेस सामने आ रहे हैं, जिसमें 8 से 9 बच्चों का उपचार अभी भी शुरू है।